बारिश का मौसम था। जंगल में आए रोज बहुत तेज बारिश हो रही थी और टूटी चिड़िया बीमार थी। वो अपने घर में आराम कर रही थी, लेकिन इसका घर कमजोर था। सब परिंदों ने अपने अपने घरों को पक्का कर लिया था, लेकिन टूटी चिड़िया बीमारी की वजह से नहीं कर पाई थी। इतने में तेज बारिश होने लगी, बिजली चमकने लगी और टूटी चिड़िया का घर जोर जोर से हिलने लगा और बीमार टूटी चिड़िया अपनी जान बचाने के लिए जल्दी से उड़कर बाहर आ गई और उसका घर टूट गया। वो बेसहारा और बेबस खाली दूर से देख रही थी। टूटी चिड़िया सोचती है कि अब किधर जाऊं, किससे मदद मांगू। वो बीमारी की हालत में कालू कौवे के घर जाती है और दरवाजे पर दस्तक देती है। कौवे से कहती है, कालू कौवे भैया, बारिश की वजह से मेरा घर टूट गया है, मेहरबानी करके मुझे अपने घर में पनाह दे दे, ऊपर से मैं बीमार हूँ। कालू कौवा सोचता है अगर उसे अंदर आने दिया तो ये कम से कम 3-4 दिन मेरे घर रहेगी। इसका मतलब है उसकी खुराक का भी बंदोबस्त करना होगा और घर में पहले से ही दाना पानी खत्म होने वाला है। तो कालू कौवा टूटी चिड़िया से कहता है, टूटी बहन देखो, मेरे घर में पहले से मेहमान आए हुए हैं और मेरा घर छोटा है तो इसमें जगह नहीं है, तुम अपना बंदोबस्त कहीं और कर लो। बारिश बहुत तेज थी। वो परेशान और बेसहारा सोच रही थी कि अब किधर जाऊं। तो टूटी चिड़िया के दिमाग में आता है कि उल्लू के घर जाती हूँ। वो जैसे तैसे उल्लू के घर पहुँच जाती है और इसे जाके सारी कहानी सुनाती है। तो उल्लू कहता है, मेरे घर में पहले 5 लोग रह रहे हैं तो मुझे माफ कर दो, तुम अपना इंतजाम कहीं और कर लो। वो बहुत परेशान होती है। अब इसके पास 2 रास्ते होते हैं, अपने टूटे हुए घर में वापस चली जाए या तोता मियाँ के पास जाकर एक दफा मदद मांगे। तो सोचती है, एक दफा तोते मियाँ से जाके मदद मांगती हूँ, हो सकता है वो मेरी मदद कर दें। वो तोते मियाँ के घर जाती है तो तोता मियाँ कहते हैं, टूटी बहन तुम इतनी बारिश में यहाँ कैसे आई। तो टूटी चिड़िया कहती है, मैं बहुत बीमार हूँ, मेरा घर बारिश की वजह से टूट गया है, तो क्या मुझे यहाँ रहने की इजाजत दे सकते हैं। तो तोता मियाँ इससे कहता है, तुम बेफिक्र होकर जब तक चाहो मेरे घर रह सकती हो। वो इसे अंदर बुलाता है और गर्मा गर्म चाय पेश करता है। बाहर बारिश बहुत तेज हो जाती है, लेकिन तोता मियाँ टूटी चिड़िया के लिए आग जलाता है। 2 दिन यूं गुजर जाते हैं। अब बारिश भी खत्म हो चुकी होती है और टूटी चिड़िया भी पहले से बेहतर होती है। तो एक दिन तोता मियाँ सोचता है कि क्यों ना टूटी चिड़िया के लिए अपने घर के पास ही एक घर बना लो। अगर मुझे कभी कोई काम होगा तो मैं टूटी से मदद ले लिया करूँगा और अगर टूटी को मदद की जरूरत होगी तो मैं मदद कर दिया करूँगा। तो वो बाहर जाता है और अपने सामने वाले दरख्त पर एक नया घर बनाना शुरू करता है। तो उधर से कालू कौवा जा रहा होता है तो पूछता है, अरे तोते मियाँ, तुम्हारा घर तो बिल्कुल ठीक है, तो फिर नया घर क्यों बना रहे हो। तो तोता बोलता है, मैं टूटी चिड़िया की मदद कर रहा हूँ, वो बीमार है, इसका घर भी टूट चुका है। तो उसकी बात सुनकर कालू कौवा बहुत मुतासिर होता है और कहता है, मैं भी तुम्हारी मदद करवाना चाहता हूँ। वो मिल के एक घर तैयार करते हैं। जब तोता मियाँ अपने घर जाता है तो टूटी चिड़िया बोलती है, अब मैं चलती हूँ, अब मैं ठीक हो चुकी हूँ, मैं जाकर अपना टूटा हुआ घर दोबारा बनाऊंगी। तो तोता बोलता है, इतनी भी क्या जल्दी है, तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है। वो इससे बाहर लेकर जाता है और वो घर दिखाता है जो कालू कौवे और तोते ने मिलकर बनाया होता है। तो वहाँ पर कालू कौवा टूटी चिड़िया से कहता है, टूटी बहन मुझे माफ कर दो, मेरे घर में इस दिन कोई मेहमान नहीं आए थे, मैंने तुम्हारी मदद नहीं की, लेकिन आज इस घर बनाने में तोते मियाँ के साथ काफी मदद की है। तो टूटी चिड़िया कहती है, कोई बात नहीं, तोते मियाँ ने मेरा बहुत ख्याल रखा। तो वो दोनों कहते हैं, तुम इस घर में बेफिक्री से रह सकती हो क्योंकि ये काफी मजबूत घर है, ये बारिश से भी नहीं टूटेगा। वो इन दोनों का बहुत सारा शुक्रिया अदा करती है, अपने घर में चली जाती है। तो इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि हमें चाहिए कि हम एक दूसरे की मदद करें। अगर हमसे कोई मदद मांगने आए तो अपनी इस्तेताअत और कुव्वत के मुताबिक उसकी हर सूरत मदद करें और एक दूसरे के साथ मिलकर रहें।